ਹਾਨਾ ਕਬਰਵਾਲਾ ਦੇ ਹਦਾਇਤ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਆਲਮ ਵਾਲਾ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ 17 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਤਲਾਹ ਮਿਲੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਡੀਐਸਪੀ ਲੰਬੀ ਫਤੇਹ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਐਸਐਸਓ ਕਬਰਵਾਲਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪ੍ਰੌਂਪਟਲੀ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਮੌਕਾ ਮੁਆਇਨਾ ਕੀਤਾ ਟੂ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਟੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 174 ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ लेकिन पुलिस अपना थोरोली इन्वेस्टिगेशन करके अठारह तारीख में असी मर्डर केस रजिस्टर किया दो अक्यूज हूँ तक फट चुके हैं जो मरण वाला है जसकोर उसकी वाइफ कुलदीप कौर और एक उसका फ्रेंड जगमीत सिंह दोना ने मिल के और जसकोर कौर का मर्डर किया उसके बाद में इन्होंने किसी शक ना हो इसकी बिना पे इन्होंने उत्थे उसके मौदा पटक के और एक सिरिंज भी उत्थे रख दी उसके कोल की सभी ने लगे कि इसकी ड्रग से डेथ हुई है उसके बाद में इसके ब्लड भी निकला सी क्योंकि इन्होंने सिराने के जो तकिया होंद उससे इसका गला दबा के और मर्डर किया तो कन कुछ खून भी निकलिया तो इन्होंने कपड़े चेंज करके वो किसी कैनाल फेंक दिए वो भी अस रिकवर कर ली है और दूजे कपड़े पहना के और चले गए सी तो ये साड़ी कब्बरवाला पुलिस की एक बहुत वो कामयाबी है कि ब्लाइंड मर्डर विदिन ट्वेंटी फोर आवर्स असी ट्रेस करने कर सफल हुए हैं जो लेडीज हैगी कुलदीप कौर इसके खिलाफ अभी असी रिसेंटली दिसंबर के भी एक एक्साइज एक्ट के तहत एफ आई आर लॉन्च की थी सी। ले ले तो तो। इसके खिलाफ एक एफ आई आर रिगार्डिंग एक्साइज एक्ट की रिकवरी हैगी दिसंबर दो हजार तेईस एफ आई आर समय देखो जी दो है जो अक्यूज मैं दस कुलप कौर एक जगमीत सिंह इन्होंने दोनों ने ही मिलकर इसका मर्डर किया है बेसिकली जो कुलदीप कौर है इसके जगमीत इलिसिट रिलेशन एसटेबलिश हो गए थे इसके लिए दोनों आपस में एक दूसरे के साथ रहना चाहते थे तो इसी वजह रंजिश के इन्होंने जस कौर कौर का मर्डर किया हाँ जी दोनों अक्यूज अभी अरेस्ट कर लिया जगमीत सिंह जो एक डिपावाली है फाजिलका वाला है ये लास्ट डेढ़ दो मन से जो मरण वाला हैगा और जगमित आपस में एक दूसरे के फ्रेंड बने से उसके बाद में मरण वाले के वाइफ के साथ इसके संबंध नहीं एज ऑफ नाउ देखो अभी इन्वेस्टिगेशन हैगा अभी फड़े है कि बंदे वो डिटेल अभी फिर वेरीफाई करेंगे